नमस्कार, मैं हूँ मंजुला सेन। आज मैं चिकन सूप बना रही हूँ। ये सर्दियों में बहुत ही अच्छा लगता है। चलिए सूप बनाना शुरू करते हैं। हाफ के जी चिकन लिया है, इसको अच्छी तरह धो लिया है। चिकन में हाफ कप सफ़ेद सिरका डाल देंगे। 1 टेबल स्पून के करीब नमक डाल देंगे। अब नमक को और सिरके को अच्छी तरह मिक्स कर देंगे और इसको आधा घंटे के लिए हम रख देंगे। चिकन को आधा या 1 घंटे के लिए साइड से रख देंगे। उसके बाद धो लेंगे। चिकन को हमने 2 बार धो लिया है, स्ट्रेनर में रख दिया है, इसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाएगा। तब तक हम मसाले जोड़ लेते हैं। 2 बड़ी इलायची, 2 तेजपात के पत्ते, 1 दालचीनी का टुकड़ा, 5 लौंग, 2 सफ़ेद इलायची। गैस ऑन करेंगे। 1/4 कप जैतून का तेल डाल दिया है। आप कोई सा भी तेल डाल सकते हैं जो आपके घर में इस्तेमाल होता हो। तेल गरम हो जाए, इसमें तेजपात पत्ते, इलायची, लौंग, काली इलायची डाल दें। इनको थोड़ा सा गोल्डन होने तक भूनना है। तेजपात के पत्ते थोड़े गोल्डन होने लगें तभी चिकन डाल देंगे। चिकन को हमें स्लो गैस पर गोल्डन होने तक फ्राई करना है। 1 टीस्पून नमक डाल देंगे। थोड़ी थोड़ी देर में चिकन को चलाते रहेंगे। कुकर के ऊपर ढक्कन रख देंगे, सीटी नहीं लगाएंगे अभी। चिकन गोल्डन हो गया है, तली पर तेल दिख रहा है, पानी सूख गया है। चिकन हमें इतना गोल्डन होने तक फ्राई करना है। चिकन में 7 कप पानी डाल दिया है। कुकर का ढक्कन लगा देंगे। 1 सीटी फुल फ्लेम पर लेंगे। 15 मिनट स्लो फ्लेम पर पकाएंगे। उसके बाद गैस ऑफ कर देंगे। 1 मीडियम साइज प्याज, 5 लहसुन की कलियां ले ली हैं। प्याज और लहसुन को छोटा छोटा काट लेंगे। प्याज लहसुन हमारा कट गया है। हाफ कप से थोड़ी कम बीन्स हैं, इसको छोटी छोटी काट ली हैं। बीन्स को हमने नाइफ से काटा है। आधी गाजर है, इसको हम चॉपर में चॉप कर लेंगे। गाजर चॉप हो गई है, इसको भी हम पलट लेंगे। हाफ कप से कम कॉर्न है, इनको हम धो लेंगे। कॉर्न को भी हम इसी प्लेट में पलट लेंगे। कुकर का प्रेशर निकल गया है, कुकर हमने खोल लिया है। इस पानी को हम दूसरे बर्तन में पलट लेंगे। गैस ऑन करेंगे, कढ़ाई गैस पर रख देंगे। गैस की फ्लेम फुल कर देंगे। ढक्कन रख देंगे, इससे उबाल जल्दी आ जाएगा। सूप में उबाल आ गया है। प्लेट में हमने जो सब्जियां रखी थी वो इसमें डाल देंगे। वन टीस्पून से थोड़ा कम नमक डाल देंगे। 1 टीस्पून से थोड़ी कम काली मिर्च पाउडर डाल देंगे। आप अपने टेस्ट के अनुसार ज़्यादा या कम ले सकते हैं। 1 टीस्पून चाट मसाला डाल देंगे। अब इसको ढक देंगे, स्लो गैस पर इसको पकने देंगे। तब तक हम चिकन के पीस में से हड्डियां अलग कर देंगे और ये तेजपात का पत्ता, इलायची फेंक देंगे। चिकन के पीस को हम छोटा छोटा कर लेंगे। सब्जियों को बॉयल होते हुए 5 मिनट हो गए हैं। अब इसमें हम ये चिकन के पीस डाल देंगे।
ढक्कन लगा देंगे, 10 मिनट इसको और पकने देंगे। सूप में डालने के लिए 2 अंडे बाउल में पलट लेंगे। अंडे को अब हम फेंट लेंगे। हम सूप में फेंट के ही अंडा डालेंगे। 4 टीस्पून कॉर्नफ्लोर ले लेंगे। ढक्कन हटाएंगे, इसको उबलते हुए 10 मिनट हो गए हैं। अंडे को अच्छी तरह फेंट लेंगे, तभी हम सूप में इसको डालेंगे। जैसे ही हम अंडा डालेंगे, हमें सूप को तुरंत चलाना है और 5 मिनट तक इसको और पकाएंगे। सूप को चलाते समय गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे। जो हमने कॉर्नफ्लोर घोला था उसको भी डाल देंगे और सूप को लगातार थोड़ी देर चलाते रहेंगे। देखिए सूप बन गया है। सूप को हमें इतना ही पतला और गाढ़ा रखना है, इससे ज़्यादा पतला नहीं करना है। चिकन सूप तैयार हो गया है। कॉर्नफ्लोर के 2 मिनट बाद गैस ऑफ कर देंगे। चिकन सूप की रेसिपी की वीडियो आपको कैसी लगी? अच्छी लगी तो लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। कमेंट्स बॉक्स में जाकर बताइए आप वीडियो कहाँ से देख रहे हैं और आपने सूप बनाया तो कैसा बना। इससे हमें नई वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता है। चिकन सूप की पूरी वीडियो देखने के लिए आप लोगों का तहे दिल से धन्यवाद।